व्यूअर्स, मैं हूं दीक्षा शेट्टी। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो और आपको पसंद आए तो प्लीज कंसिडर करें सब्सक्राइब करने के लिए और वो बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, बिकॉज जब भी मैं अभी से नया वीडियो अपलोड करूंगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में मैं करने वाली हूँ और एक जूमसो के लहंगा अनबॉक्सिंग, और ये है वो लहंगा एंड आई थिंक ये थोड़ा बहुत डिफरेंट है जैसे उसके पिक्चर में दिख रहा था। मुझे नहीं पता, अभी ओपन करके हम देख लेंगे। तो पहले मैं दिखाऊंगी इनका ब्लाउज पीस। तो इसमें आता है कुछ ऑरेंजिश रेड कलर का ब्लाउज फैब्रिक, और जो फैब्रिक दिया हुआ है यहाँ पे ये है, फील इसका सिल्क है बट इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये लिखा था कि ये है स्टार सिल्क। और इसका जो ब्लाउज के फ्रंट है इसमें बहुत ब्यूटीफुल सा गोल्डन थ्रेड वर्क किया है एंड क्लोजअप में देखोगे तो सीक्वेंस वर्क भी है एंड बहुत ही नीटली इसका जो थ्रेड डिजाइन जो है बहुत नीटली किया है। इसका फिनिशिंग बहुत ही अच्छा है एंड बहुत डीप भी नहीं है इसका नेक, मुझे अच्छा लगा। एंड अभी इसके बैक साइड में भी सेम डिजाइन दिया है, थोड़ा बैक डीप राउंड नेक है इसका एंड सेम फ्लोरल डिजाइन विद सीक्वेंस वर्क। एंड स्लीव्स आप ऑलमोस्ट 3/4 स्लीव्स रख सकते हो इसमें। अगेन सेम फ्लोरल वाला डिजाइन दिया है एंड इसका भी फिनिशिंग बहुत मस्त है। एंड ये फैब्रिक थोड़ा भी सी थ्रू नहीं है, सो यू कैन एक्चुअली स्किप गेटिंग अ लाइनिंग अटैच, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि लाइनिंग अटैच करने के लिए, बिकॉज जो भी ये थ्रेड वर्क सब स्टिचिंग्स होते हैं ना, इसका लाइफ बढ़ जाता है जब आप लाइनिंग अटैच करोगे, वरना क्या होता है वॉश के बाद ये श्रिंक होता है या देयर आर चांसेस कि ये फट जाए ये मटेरियल बिकॉज ऑफ स्वेट एंड ऑल। एंड अगेन गाइस, इसका जो फैब्रिक है इट इज ऑलमोस्ट दे प्रोवाइडेड लाइक 0.80 मीटर, जो उन लोगों का बेसिक या स्टैंडर्ड ब्लाउज के साइजेस होते हैं। तो अभी हम देखते हैं इसका स्कर्ट। तो अगेन अभी इस पार्ट बहुत ही सिंपल है एंड प्लीटिंग्स भी बहुत दूर दूर दिया है एंड देन कम्स द सेम जो रेडिश थ्रेड में इन लोगों ने थ्रेड वर्क या एम्ब्रॉयडरी वर्क दिया है, जिसमें है सीक्वेंस भी, गोल्डन सीक्वेंस है इसमें। अगेन गाइज, जो प्लेसमेंट है एम्ब्रॉयडरी का वो बहुत नीटली किया है। इट्स नॉट लाइक कहीं पर भी इन लोगों ने डिजाइन बना दिया, इट्स लाइक दे हैव टेकन अ लॉट ऑफ टाइम, ऐसा लग रहा है मुझे। एंड बहुत दूर दूर डिजाइन है, ऐसे नहीं कि बहुत पास पास में इन लोगों ने डिजाइन दिया है। एंड एक्सट्रीम बॉटम में इन लोगों ने हैवी एम्ब्रॉयडरी डिजाइन दिया है, अगेन गोल्डन थ्रेड वर्क एंड सीक्वेंस वर्क। बहुत ही नीट है ये, बहुत नीट है। आई विश मैं आप लोगों को पास आके दिखा सकती। एंड गाइस, ये फैब्रिक भी बहुत सॉफ्ट है, थोड़ा बहुत शाइन भी है इसमें। एंड जो एक्सट्रीम एंड में इन लोगों ने ये पाइपिंग भी दिया है, गोल्डन पाइपिंग। इसमें कोई कैन अटैच नहीं है, बट मैं आपको फिनिशिंग भी दिखाऊंगी। ये है इसका फिनिशिंग, इसमें कोई कैन नहीं है। तो इन केस आप लोगों को लिफ्ट देना है, यू विल हैव टू बाय अ कैन स्कर्ट सेपरेटली। एंड अंदर इन लोगों ने अगेन सांतून नहीं है, सॉरी, जॉर्जेट, थिक जॉर्जेट फैब्रिक दिया है इनर्स के लिए। एंड अगेन द स्टिचिंग बहुत ही नीटली किया है, वेरी नाइसली मेड गाइज। एंड इसका फ्लेयर भी कुछ 3.5 मीटर्स है, विच इज नाइस। बहुत ही अच्छा घेरा मिलने वाला है इसमें। एंड ये कुछ 42 इंचेस ऑफ वेस्ट तक ही फिट होने वाला है। एंड लेंथ वाइज आई एम लिटिल डाउटफुल, तो मैं पहन के आप लोगों को बता दूंगी। अब देखते हैं दुपट्टा। दुपट्टा आता है कुछ सॉफ्ट नेट में एंड टू द एक्सट्रीम एंड इन लोगों ने ये वाला डिजाइन दिया है, रेड थ्रेड वर्क एंड गोल्डन, और देयर इज लाइक दिस सीक्वेंस वर्क इज वेल। एंड जो नेट फैब्रिक है, अगेन नाइलन नेट तो है नहीं, ये बहुत सॉफ्ट, इट्स वेरी सॉफ्ट। जब भी आप नाइलन नेट होता है तो यू कांट प्लीट इट एट ऑल एंड बहुत ही स्वेट होता है इसमें। दिस इज वेरी नाइसली प्लीटेबल। एंड इस बॉर्डर में इन लोगों ने ये वाला लेस डिजाइन दिया है, जो एक्सट्रीम एंड ऑफ द लहंगा के बॉटम में जो डिजाइन था ना, वही डिजाइन इन लोगों ने यहाँ पे भी किया है। तो इसका दुपट्टा का क्वालिटी मुझे बहुत अच्छा लगा। अगेन इसका जो लेंथ वाइज है इट इज 2.5 मीटर्स, जो नॉर्मली इनका जो भी आप दुपट्टा लेते हो ना, इनका दुपट्टा बहुत लॉन्ग होता है। अगेन गाइज, इसका जो थ्रेड वर्क का फिनिशिंग भी बहुत मस्त है, इट्स नाइस, it's very soft, it's going to stand like the way you want. I really like the dupatta fabric.
कंपैरिजन गाइस, मैंने एक्चुअली जब ये पैकेट में था तो मुझे लगा ये एग्जैक्टली ऐसा होगा नहीं, बट ट्रस्ट मी गाइस, इट्स ऑलमोस्ट द सेम, डिट्टो सेम। इसका जो माइन्यूट डिटेलिंग, डिजाइंस जो भी दिया है, ब्लाउज सब कुछ सेम लग रहा है। बट आई थिंक इसमें थोड़ा बहुत कॉटनिश सिल्क का फैब्रिक इन लोगों ने दिया है, बट हियर इट इज सिल्क फैब्रिक विच आई एम प्रिटी ओके। बट थोड़ा कलर भी डिफरेंस है, ये मरूनिश रेड है एंड ये ऑरेंजिश रेड है। अदर देन दैट एवरीथिंग इज लाइक परफेक्ट। सो आई वुड लाइक टू रेट इट 5 out of 5 फॉर दिस ब्यूटिफुल लहंगा। और इसका प्राइस भी मैं बता दूंगी, ओरिजिनली ये था कुछ 4,290 रुपीज एंड द डिस्काउंटेड प्राइस इज 2,190 अगेन, विच आई थिंक इज अ नाइस डील बिकॉज इसमें बहुत सारे एम्ब्रॉयडरी वर्क भी किया है एंड आप दुपट्टा भी देखोगे तो इट्स रियली वर्थ लाइक 2,000 रुपीज। सो इन केस आप इसे परचेस करना चाहते हो तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हो, मैं लिंक दे दूंगी, या आप डायरेक्टली www.jumso.com में जाके ये वाला प्रोडक्ट कोड टाइप कर दीजिए, तभी आपको दिखेगा ये प्रोडक्ट। तो गाइस, शॉपिंग फॉर द फर्स्ट टाइम एंड आपको डर है आपके डेबिट कार्ड या कोई अदर कार्ड यूज करने के लिए, तो देन यू कैन ऑप्ट फॉर कैश ऑन डिलीवरी ऑप्शन विच इज लाइक अ प्लस पॉइंट। एंड देन गाइस, दे डू हैव वर्ल्ड वाइड शिपिंग एज वेल फॉर एन एक्स्ट्रा शिपिंग चार्ज। एंड बहुत लोग मुझे रिटर्न्स के बारे में भी पूछते हैं, इन केस आपको पसंद नहीं आया, फैब्रिक डिफेक्टिव मिला, तो विद इन 7 days ऑफ रिसीविंग अ प्रोडक्ट आप उन लोगों को मेल कर दीजिए और वो लोग रिटर्न का अरेंज करेंगे। सो दैट्स इट गाइस। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया, आपको रिव्यू पसंद आया तो प्लीज कमेंट करके बताइए। एंड इफ यू हैव नॉट सब्सक्राइब, प्लीज सब्सक्राइब भी कर दीजिए। आई विल सी इन माय नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।